जय श्री राम दोस्तों, हर हर महादेव। मैं हूँ इस समय माँ बाराही के प्रांगण में देवीधुरा में, और यह जो आप सिरा देख रहे हैं जिसको भीमशिला के नाम से जाना जाता है, जहाँ योगी जी महाराज तपस्या में लीन है। ऐसी मान्यता है कि एक राक्षस माँ बाराही का पीछा कर रहा था, तो माँ बाराही एक गुफा के अंदर छिप गई। जैसे ही भीम ने देखा कि राक्षस गुफा की ओर जा रहा है, तो भीम ने यह विशाल शिला से उसका मुंह बंद कर दिया। यह देखिए विशाल भीमशिला। जय श्री राम दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।